गाइस ये आप देखोगे तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे टैंकी मेरे पल्सर 200 NS की यहाँ पर है। और जैसे कि आप ये देख सकते हो, यहाँ पे ये बैक में मैं फोम लगा रहा हूँ इसके नीचे में, टैंकी के नीचे। इससे बस एक आइडिया है दिमाग में कि क्या हो सकता है इससे। सिंपल से यही है फंडा कि क्या बोलते हैं, इसके नीचे लगाऊंगा तो इसका बेनिफिट यही रहेगा कि नॉइज़ कम आएगी। जो भी अपने बाइक में नॉइज़ आती है वो सब बहुत कम हो जाएंगी। ट्राई करके देखता हूँ कैसा रहता है। ये आप देखोगे तो इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग करी है। अभी कटिंग कर रहा हूँ मैं, तो लगभग हो चुका है। बस एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, देखते हैं नॉइज़ कम होती है कि नहीं। यहाँ देखोगे तो यहाँ पे मैंने ये वायर वगैरह सब निकाल ली है, इसकी पाइपलाइन। और ये यहाँ पे इसकी वायर है, ये भी निकाल ली है। तो सब हो चुका है। अगर नॉइज़ कम होती है तो मैं वीडियो डाल दूँगा, अगर नहीं होगी तो नहीं डालूँगा। देखते हैं। तो एक प्रॉब्लम आ गई है, ये है कि देखिए ये फोम है, इसके नीचे आया है तो इसमें बहुत ज़्यादा गैप आ गया। दबा रहे हैं तो इतना ज़्यादा भी नहीं जा रहा है। तो ये फोम को लगता है यहाँ से इतने हिस्से से काट देते हैं। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ से मैंने इतना कटिंग कर दिया है, तो अभी ये इसके नीचे नहीं आएगा। और लगा के देखता हूँ, यहाँ एक बोल्ट, एक यहाँ पर, दो यहाँ पे आगे, इस साइड भी और इस साइड भी, और एक ही है। यानी कि कुल में 5 बोल्ट लगाने हैं, वही लगाते हैं। हेलो गाइस, और ये मैंने 20 दिन बाद में अब पूरा यानी कि चेक करके मैंने अभी ये वीडियो डालूँगा। और इसमें बिल्कुल साउंड नहीं आ रही है। अब इसमें फोम लगाने के बाद टंकी के नीचे जस्ट फोम लगाया है, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। इससे नॉइस बहुत ही कम हो चुकी है। इंजन की जो भी नॉइस आती थी बहुत ही कम आ रही है इस टाइम। फालतू की नॉइस नहीं आ रही, बिल्कुल पैक चल रही है बाइक एकदम। जैसे न्यू बाइक आती है वैसे ही फीलिंग आ रही है इस टाइम। बिल्कुल ही पैक आवाज़ आ रही है। और ऐसा भी नहीं कह सकता कि बिल्कुल ही पैक हो चुकी है और आ ही नहीं रही है, बहुत यानी कि माइनर हो चुका है। आ रही है तो आवाज़ बिल्कुल माइनर है, तो इससे पता भी नहीं चल रहा। तो काफ़ी अच्छा हो चुका है, देखिए। तो काफ़ी सही हो चुकी है। और ये मुझे एक खाली जगह मिली है, तो यहाँ पे मैं विली मार सकता हूँ। खाली हुआ है, अब करते हैं ट्राई। गड्ढे आ गए थे। लंबा नहीं गया, कोई नहीं, एक बार वो ट्राई करेंगे।
और बस यही कहना चाहता हूँ कि किसी को भी थोड़ी सी हेल्प मिलती है तो अच्छी बात है। अपना नॉइज़ वगैरह कम करके, जो नॉइज़ से ज़्यादा परेशान हो रहे हैं बाइक में लेके, और ये किसी भी बाइक में अप्लाई हो सकता है। तो ऐसा नहीं है कि पल्सर 200 NS में ही ये यूज़ होगा, किसी भी बाइक में आप लगा सकते हो, ट्राई कर सकते हो।